तो स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पे। और आज मैं एक नई पीसी बिल्ड लेके आ गई हूँ 25,000 के अंदर। और अगर आपको नई नई वीडियो गेम्स खेलने के बहुत ज़्यादा ख्वाहिश है तो भाई आप बिना चिंता करो, क्योंकि ये हर एक गेम को 30 FPS पार ला देगा, नई नई गेम्स को। और भाई पुराने गेम्स जो है, जैसे कि आप पकड़ के चलो ई स्पोर्ट गेम्स है, उसमें आपको आराम से मक्खन FPS मिलने वाले, 60 FPS ऊपर। 60 FPS मान के चलो, CSGO में 60 मिलेंगे, फोर्टनाइट में 60 मिलेंगे, उसके बाद एपेक्स में भी आपको 60 FPS मिलेंगे, पबजी में 40-30, उसके ऊपर कहीं कहीं जगह आप खेलोगे तो 60 FPS अप आएंगे। जैसे सैनॉक मैप में ज़्यादातर जगह 60 FPS अप ही आती है। तो भाई अगर आपको 25,000 के अंदर देखना है तो आप ये वीडियो देखते रहो, पूरी वीडियो देखोगे तो समझ में आ जाएगी ये वीडियो कितनी अच्छी है आपकी पीसी बिल्ड के लिए। तो शुरू करते हैं मदरबोर्ड के साथ। तो जो मदरबोर्ड हम लोगों ने चूज़ किया वो है MSI का A320M। तो ये खाली 3,720 ऐसे ही कुछ में आ रहा है, अभी 24 पे है। तो ये बहुत टाइम कम भी आती है, अभी के लिए यही प्राइस है। और मेरे हिसाब से इसी के साथ जाना चाहिए आपको। अगर आप बजट बिल्ड करो जैसे 25,000 तो बहुत ही एक बजट पीसी बिल्ड हो गया है। और अगर आप ऊपर देखना चाहते हो तो भाई B450M भी है, बट इस पीसी बिल्ड के लिए मेरे हिसाब से A320 सही है। ज़्यादा कॉस्टली के साथ जाने की ज़रूरत नहीं तो आपकी दूसरी चीज़ों की बजट बिगड़ जाएगी। तो A320 मेरे हिसाब से सही है। तो जो हार्ड डिस्क हम लोगों ने चूज़ किया है वो है सीगेट का बैराकूडा 1 TB। अब 1 TB बहुत ज़्यादा होगी इस पीसी बिल्ड के लिए, क्योंकि आप ज़्यादा से ज़्यादा गेम तो खेलोगे नहीं। अब अगर खेलोगे भी तो 10 गेम, बड़ी 10 गेम, जो GTA 5 जैसी 10 गेम ये आराम से संभाल लेगा, 10 से ज़्यादा गेम संभाल लेगा, 20 गेम। तो मेरे हिसाब से 1 TB बजट के लिए सही है। अगर आपको फ्यूचर में ज़्यादा चाहिए तो भाई नए हार्ड डिस्क लगा लेना, 2 TB 4 TB के बाद में फ्यूचर में लगा लेना। बट स्टार्ट करो तो 1 TB के साथ ही जाओ, क्योंकि SSD लेने की मेरे हिसाब से 25,000 के अंदर SSD की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप बहुत बजट में हो और आपको इस बजट में ज़्यादा चीज़ें चाहिए। तो मेरे हिसाब से 1 TB सही ऑप्शन है। तो जो हम लोगों ने कैबिनेट चूज़ किया, बहुत लोग क्या करते हैं कैबिनेट में, वो लोग करते हैं ये PSU और कैबिनेट मिक्सचर वाला लेते हैं, थोड़ी सस्ती गिरती है। बट उसके साथ मत जाना, उसमें बहुत समय एयर वेंटिलेशन ख़राब होती है, हवा अंदर आती नहीं है। और बहुत पीसी में कैबिनेट में क्या होता है, हवा अंदर आती भी है तो भाई निकलने की जगह नहीं होती है। और बहुत पीसी में कैबिनेट में ये भी होता है कि भाई PSU ही ख़राब होती है, उनकी बहुत बेकार क्वालिटी की PSU होती है। तो भाई मेरे हिसाब से सब चीज़ अलग अलग ही लेना चाहिए। तो मेरे हिसाब से जो इस पीसी बिल्ड के लिए सही है वो है क्रॉसर का कार्बाइड सीरीज़। कार्बाइड स्पेक 1 है, ये 3,099 में आता है। ये बहुत एक अच्छी ऑप्शन है अगर आपको बजट पीसी बिल्ड करना है तो 25,000 के अंदर, ज़्यादा ऊपर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत एक अच्छी ऑप्शन है और इसकी बहुत अच्छी एयर वेंटिलेशन है। ऊपर में आप 2 पंखे लगा सकते हो 120 mm के, और सामने भी 120 mm के 2 पंखे लगा सकते हो। और पीछे आपका ऑलरेडी एक लगा हुआ होता है 120 mm का, मतलब इन टोटल आप 5 पंखे लगा सकते हो। कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपकी पीसी को, कुछ भी वेंटिलेशन में प्रॉब्लम नहीं होती है। तो जो रैम हम लोगों ने चूज़ किया वो है HyperX का फ्यूरी 8GB वाला एडिशन। अब 8GB के साथ मैं फिर से क्यों गया, तो भाई 25,000 में 8GB के साथ ही जाओ, उससे ऊपर कहीं पर देखने की ज़रूरत नहीं है भाई, क्योंकि ये जो पीसी है वो 16GB में कुछ नहीं कर पाएगी, वो 8GB में ही सही है। आपको गेम्स खिला देगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी 8GB में। तो मेरे हिसाब से अब मैं HyperX के साथ क्यों जा रहा हूँ, तो मैं अगर आपको एक रेकमेंड करना चाहता हूँ कि अगर आपको कहीं पर क्रोसेर की भी जो एक लाल कलर की वर्जन्स बोल के ऐसी एक सीरीज़ आती है उसकी हाइपर क्रोसेर की, तो वो भी आप ले सकते हो। वो एक अच्छी ऑप्शन है, मैं खुद वही यूज़ करता हूँ क्रोसेर की। बट ये क्रोसेर से बहुत सस्ता है, 500 रुपये सस्ता है। तो मैं यही ले रहा हूँ इस वक्त इस पीसी बिल्ड के लिए, क्योंकि आप सस्ते के साथ जाना चाहते हो। तो चलो बढ़ते हैं हमारे PSU की तरफ। तो जो PSU हम लोगों ने ली है वो है क्रॉसर की VS 450 वाट। अब 450 वाट बहुत ज़्यादा होगी इस पीसी बिल्ड के लिए। अगर आप फ्यूचर में सोच रहे हो कि भाई अभी 25,000 का एक पीसी बिल्ड कर लेते हो और फ्यूचर में ग्राफिक्स कार्ड लगा दूंगा, तो आप वो कर सकते हो। 450 वाट में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। फ्यूचर में RX 57
लगाना है 570 लगाना है या 1060 लगाना है या 1660 लगाना है, आप कुछ भी लगाना आप लगा सकते हो। बस दिमाग में रहे ज़्यादा हाई फाई मत लगा देना, जैसे मान के चलो RX 580 मत लगा देना क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पावर खींचती है, या RX 590 मत खरीद लेना, बहुत ज़्यादा पावर खींचती है। लेकिन 450 सही ऑप्शन है, अगर आप NVIDIA कार्ड्स के साथ जा रहे हो तो सही ऑप्शन है। तो फाइनली आ जाते हैं हमारे प्रोसेसर की तरफ, और ये प्रोसेसर APU प्रोसेसर है, मतलब इस पे ग्राफिक्स है ऑलरेडी, आपका गेम खेलने के लिए ये बनाई गई है और ये बहुत सस्ती आती है, बस सच्ची बात बता रहा हूँ। तो जो प्रोसेसर हम लोगों ने लिया है वो है Ryzen का 3200G, थर्ड जेन है, थर्ड जेन अभी आया है, 9000 की आ रही है। बहुत अच्छी बात है भाई, 9000 में आपको इतनी अच्छी तगड़ी चीज़ मिल जा रही है, क्यों ना ले भाई। और इसमें एक फीचर है कि ये 4 कोर है। अब 4 कोर आपको इतने अच्छे प्राइस में मिल रही है और इस पे Vega 8 ग्राफिक्स है। Vega 8 इसमें आराम से बहुत सारी गेम्स चला देगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। अब मान के चलो CS को खेलना है 60 FPS आ जाएगी, मेट्रो एक्सीडस खेलना है 30 FPS आराम से आ जाएगी, फोर्टनाइट खेलना है 60 FPS आराम से आ जाएगी। आपको बहुत सारी गेम्स में 60 FPS ये आराम से ला देगा। और बहुत सारी गेमों में जैसे मान के चलो PUBG में, तो PUBG में 30 to 60 के बीच में इसकी FPS रहती है, और जो कि बहुत एक अच्छी बात है। 9000 के प्राइस रेंज में प्रोसेसर आने वाला। और अगर आपको फ्यूचर में अपनी गेमिंग और अच्छी करनी है तो आप फ्यूचर में ग्राफिक्स कार्ड भी लगा सकते हो, उसकी भी ऑप्शन दी हुई रहती है। तो मेरे हिसाब से अगर आप 25,000 के अंदर जा रहे हो तो ग्राफिक्स कार्ड के साथ कुछ भी इंटेल के साथ ना जाते हुए आप इसे ही चूज़ कर लो, बाद में एक नई ग्राफिक्स कार्ड लगा देना। तो थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं इससे नई नई वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। और अगर आपको कुछ भी जानना है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके जान सकते हो, मुझसे पूछ सकते हो। और अगर आपको कुछ नई PC बिल्ड के चाहिए कोई प्राइस रेंज में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं नई PC बिल्ड आपके लिए बना दूंगा। तो चलो गाइस, गुड बाय।